तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं लखनऊ एंड भाई यहाँ पर हम आए हैं पीसी अपना बनवाने एंड आपको पूरा ब्लॉग भाई देखना चाहिए, ठीक है। कैसे मैंने पीसी को बिल्ड करवाया मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में पूरा। सो अभी हम लोग आ चुके हैं लखनऊ एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये है भाई कुछ लखनऊ का स्टेशन। तो धूप भाई बहुत ज़्यादा है तो इसलिए आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको दिखा सकता हूँ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये है भाई कुछ लखनऊ का स्टेशन, आप लोग खुद देख सकते हो। काफ़ी मस्त है, 4 बाग का स्टेशन, आप लोग आ सकते हो यहाँ पर। काफ़ी मस्त भाई घूमने वाली जगह एंड यहाँ पर आप लोगों को ऊपर मिल जाएगा कुछ मेट्रो, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। एंड पंकज भाई देख सकते हो मास्क लगाया हुआ, ये भी मेरे साथ आया है, ठीक है गाइस। तो आप लोग देख सकते हो, ब्लॉग कंटिन्यू देखना, काफ़ी ज़्यादा भाई इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आप लोग चलो मैं और आपको कुछ इंटरेस्टिंग दिखाने वाला हूँ लखनऊ में क्या क्या भाई फेमस है एंड ठीक है गाइस। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलो आगे कुछ चलते एंड आपको दिखाते हैं कुछ लखनऊ के नज़ारे। गाइस हम लोग अभी जा रहे हैं, अभी हम थोड़ी देर पहले हमें स्टेशन से निकले, तो अभी हम यहाँ से सीधा मेट्रो पढ़ेंगे। हम लोग जा रहे हैं पीसी वाले भैया के पास, ठीक है। तो आप भाई मेरा आया मेरे पास, तो हम लोग के पास जा रहे हैं एंड अपना जो पीसी है भाई वो करवाने जा रहे हैं, ठीक है। तो लखनऊ स्टेशन को हम निकल चुके हैं, अभी हम लोग मेट्रो पकड़ेंगे एंड मेट्रो से वहाँ पर आगे जाएंगे, ठीक है। ठीक है, तो फिर अभी हम थोड़ी देर में यहाँ से हम इस मेट्रो पकड़ेंगे तो फिर यहाँ से निकलेंगे। तो गाइस ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा यहाँ पे व्यू है। अभी हम फिलहाल स्टेशन पे ही हैं, तो अभी स्टेशन पे अभी यही है हम तो आगे जा रहे हैं अब। अब हम चलते हैं मेट्रो में, ठीक है। मेट्रो में आपको दिखाते हूँ, ऊपर से मेट्रो है कुछ इस तरह से आप लोग देख सकते हो। काफ़ी मस्त भी होगा, ठीक है। आप अगर आओगे लखनऊ तो आप लोगों को घूमना चाहिए यार, काफ़ी मस्त है लखनऊ, ठीक है। काफ़ी सफाई है और यहाँ पर आप तो गाइस अभी हम जो तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है व्यू है। और हमारे कुलदीप भैया जी देखो जा रहे हैं पता नहीं कहाँ की शहर में जा रहे हैं सीढ़ियों पर भाई। अभी हम भाई देखो 4 बाग स्टेशन ये यहाँ पे रहा, तो भाई 4 बाग मेट्रो स्टेशन है, तो देख सकते हैं आप उधर से। और ये हम इंटर कर चुके हैं 4 बाग स्टेशन पे। कितने मिले थे? अभी यार हम लोग मेट्रो का यार टिकट ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलेंगे मेट्रो में एंड हजरतगंज पहुंचेंगे, वहाँ पर गाइस अपना जो पीसी वहाँ पर बिल्ड होगा, ठीक है। सो अभी हम लोग टिकट काउंटर पे खड़े हुए हैं तो टिकट हम लोग ले लेते हैं। तो गाइस हमें ये टोकन दे दिए यहाँ पे, देखो यहाँ पे भैया मेट्रो के टोकन, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं यार मेट्रो में एंड वहाँ पर हम लोग देखते हैं किस तरह से हम लोग भाई पहली बार फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आए हुए, ठीक है। तो फिर भाई यहाँ पे कुछ यहाँ पे दिल्ली में चला देते हैं, आपको दिखाते हैं, ठीक है भाई। तो पॉज करते हैं यहाँ से। तो अभी हम स्टेशन पे हैं, तो आप लोग देख ही सकते हैं। तो ये हमारे कुलदीप भैया जा रहे हैं, देखो भाई इधर से ही काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो अभी हम 4 बाग स्टेशन पे हैं। तो गाइस हम आ चुके हैं, ये हमारा 4 बाग मेट्रो स्टेशन है, आप लोग देख सकते हैं। तो अभी हम यहाँ से सीधा कासगंज जाएंगे और पीसी वाला के यहाँ से मिलेंगे। अभी देखो अभी हमारी कुछ देर में मेट्रो आने वाली होगी। तो गाइस हमारी मेट्रो आ चुकी है, तो अभी निकल जाएंगे। तो गाइस हम मेट्रो में आ चुके हैं अभी। बाहर का लखनऊ है, काफ़ी अच्छा लगता है ना यार। उन लोग माइक हटवाएगा तो जैसा का समस्या थी।
ये फंस रहा है उर्दू में बज रहा हूँ, उर्दू में बज रहा हूँ वहाँ पे। गाइस ये देखिए हमारा आ चुका है। गाइस अभी हम आ चुके हैं हजरतगंज। देख सकते हैं आप हजरतगंज मेट्रो चल रहा है। तो भाई पहुँचो आगे आगे पहुँचे। तो भाई ये हजरतगंज कुलदीप भैया ही जा रहे हैं। हाय हाय भाई। तो भाई कुलदीप भैया जा रहा है। हम हजरतगंज मेट्रो स्टेशन पे हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे माइक का इस्तेमाल नहीं करने दे रहे हैं हम लोगों को, और न ट्राइपॉड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वजह से हम सीधा फ़ोन से ही बना रहे हैं, साथ आपको वॉइस भी साथ। तो गाइस आप देख सकते हैं ये तो काफ़ी अच्छा लग रहा है व्यू यहाँ से। ऊपर चल रहे हैं आप। तो गाइस अभी हम ऊपर जाएंगे। तो गाइस ये हमारे कुलदीप भैया जी जा रहे हैं। तो हम देख सकते हैं हजरतगंज स्टेशन से भाई निकल रहे हैं। यहाँ पे काफ़ी दूसरे फ्रंट से, तो भाई ये फ्रंट कैमरा नहीं है। तो यहाँ पे दूसरा भी स्टेशन आ चुकी है। काफ़ी अच्छा व्यू है भैया जी यहाँ पे। वो भाई तुम पूछ नहीं सकते भाई, यहाँ पे आप आओ कभी घूमने तो देखो भाई कितना अच्छा व्यू लग रहा है। आप शायद मेरी वॉइस आपको क्लियर सुनाई नहीं दे रही हो, तो ये देखिए भाई कितना मतलब कुछ भी कितना बहुत सुपर है भाई। तो गाइस ये हमारे कुलदीप भैया जी देखिए मतलब पीसी बिल्ड कराया नहीं लगता है, सब घूमने के लिए यहाँ पे आया। तो ये घूम रहे हैं, खूब मस्ती कर रहे हैं। ठीक है हाँ ये देखो भाई। तो हम तो भाई अभी हमारा कैमरा आगे बंद करवा देंगे ये लोग। तो हम इतनी रिस्क ना लेते हुए हम खुद ही अपना बंद कैमरा किए ले रहे हैं। या काफ़ी लोग फोटोज वगैरह खींच रहे हैं, मस्ती कर। तो भाई ये देख सकते हैं आप काफ़ी अच्छा व्यू मतलब स्टेशन पे हम अभी हैं। तो अभी हम थोड़ी देर में पीसी वाला के यहाँ पे पहुँच जाएंगे। तो गाइज आपको शायद आवाज़ भी ना आ रही हो, तो हम बता नहीं सकते आपको थोड़ी बहुत आवाज़। तो गाइज ये देखिए आप ऊपर जाएंगे। तो गाइज ये देख सकते हैं आप ये हमारे कुलदीप भैया जी जा रहे हैं। तो गाइज अभी हम बाहर निकलने वाले हैं, काफ़ी नीचे आ गए थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इधर देखिए। हाँ तो हम काफ़ी नीचे पहुँच गए थे यहाँ से। तो आपको शायद वॉइस ना मिल पाए, इस वजह से हम कम आपको वॉइस आ रही होगी, क्योंकि हम माइक का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। मेट्रो पे साफ साफ उन लोगों ने मना कर दिया था कि आप माइक का इस्तेमाल नहीं कर सकते, और आप मतलब मुझे वो मतलब ट्राइपॉड लगाने से मना कर दिया था, बोल रहा था। तो अभी देख सकते हो हम निकल आए बाहर। तो गाइज हम फाइनली हजरतगंज पहुँच ही गए हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं आप। चलो आप लोग करो ठीक है हमको वो क्या होता है ये कूलिंग थर्मल पेस्ट होता है। अभी बन रहा है मतलब पूरा हो गया। ऑनलाइन
जैसे मैं और बढ़ाना तुम 64 GB तक लगा सकते हो। ये रैम स्लॉट दिए हुए हैं, खाली है ना। 16 ऐसा नहीं कर इसी जगह 16 या 32 GB कर दो। मतलब वो उससे बड़ा रैम नहीं आता, जैसे ऐसी 16 32 भी आती थी। 16 लगा है इसकी जगह पे, अगर हम 32 कर दो तो क्या होगा? 32 करने चलेगी, 32 चलेगी। अच्छा भाई शायद लोड ना ले पाए। 32 की 2 चलेंगी। अच्छा 2 चलेंगे। हाँ 64 तक लेगा लोग। ये चाहे तुम 16x4 करके ले लो, चाहे वैसे ले लो। SSD नहीं है ये, NVMe है। NVMe और SSD में अंतर होता है। NVMe जो होती है वो तुम्हारी 2100 मेगाबाइट पर सेकंड इसकी राइट स्पीड रहेगी और 1700 मेगाबाइट पर सेकंड इसकी रीड स्पीड रहेगी। अब जो SSD होती है वो 430 MB पर सेकंड होती है इसकी राइट स्पीड और 460 रहती है रीड स्पीड। तो इसमें उसमें परफॉर्मेंस में कम से कम 3 महीने का अंतर रहता है। अगर परफॉर्मेंस की बात हाँ, कोई पुराना किसी ने पीसी देखा हो तो ढूंढ ना पाए कि विंडोज कंपनी है। हमारा पीस है।